प्रकृति, मूलों की प्रकृति यानी कि नेचर ऑफ रूट्स। टॉपिक है मूलों की प्रकृति यानी कि नेचर ऑफ रूट्स। क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, देखना कैसे है। इंग्लिश में अगर बात करें तो नेचर ऑफ रूट्स और हिंदी में बात करें तो मूलों की प्रकृति कहते हैं इसको। तो कुछ इसको समझने के पहले यहाँ पर ये बॉक्स में जो लिखा है इस साइड में, इस साइड में जो बना हुआ है इसको समझ लेते हैं अच्छे से कि यहाँ पे क्या कही जा रही है और किस तरीके से है। पहले हमें जब ये समझ में आ जाएगा इसके बेसिस पे ही कर लेंगे, ठीक है। तो हमें करना क्या है, एक द्विघात समीकरण यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो होती है हमारे पास, क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है द्विघात समीकरण ax² प्लस bx प्लस c इक्वल 0 में अगर कोई द्विघात समीकरण हमारे पास दी हुई है और उसमें सबसे पहले काम हमें क्या करना है, उसका विविक्तर निकालना होता है। विविक्तर यानी डिस्क्रिमिनेंट। विविक्तर निकालने का तरीका तो मैं बताया था कि b² माइनस 4ac तो होता है विविक्तर, याद आ गया सबको। विविक्तर क्या होता है, b² माइनस 4ac, जिसको विविक्तर कहते हैं। तो b² माइनस 4ac चेक करना है हमें। अगर b² माइनस 4ac की वैल्यू 0 से ज्यादा आ रही है, अगर b² माइनस 4ac सॉल्व करने के बाद में 0 से ज्यादा, समझ में आ रही है, 0 से ज्यादा वैल्यू आ रही है इसकी सॉल्व करने के बाद में, तो लिखेंगे प्रकृति में दो भिन्न वास्तविक मूल होते हैं या फिर दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे। तो हमें प्रकृति में ये लिख देना है। प्रकृति में हमें बताना होता है कि जो मूल होंगे, जो रूट्स होंगे वो कैसे होंगे। प्रकृति में हमें ये बताना है जो मूल होंगे यानी जो x की वैल्यू आएगी वो कैसी होगी। तो अगर आपके पास विविक्तर सॉल्व करने के बाद में 0 से ज्यादा आ रहा है, 0 से ज्यादा आ रहा है मान, तो हम लिख देंगे प्रकृति में दो भिन्न वास्तविक मूल, और इंग्लिश में लिखेंगे टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। समझ में आ रही बात। अब अगर आंसर आपका विविक्तर सॉल्व करने पर b² माइनस 4ac को हमने सॉल्व करा और आंसर कितना आ गया, 0। अगर सॉल्व करने के बाद में हमारे पास आंसर 0 आ जाए, कितना आ जाए, 0। इसे सॉल्व करा हमने b² माइनस 4ac को और आंसर हमारा 0 आ जाए, तब हम लिखेंगे प्रकृति में दो बराबर मूल या फिर संपाती वास्तविक मूल, और इंग्लिश में टू रियल रूट्स। टू रियल सॉरी नो रियल नहीं, इक्वल रूट्स। क्या, इक्वल रूट्स, और इंग्लिश में लिखेंगे इक्वल रूट्स। समझ में आ रही है। अगर आंसर आपके पास 0 आ जाए तो क्या लिखेंगे, इक्वल रूट्स। अब इधर आ जाइए, अगर b² माइनस 4ac यानी कि वही विविक्तर डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू आपकी 0 से कम आ रही हो, 0 से कम, अगर 0 से कम वैल्यू आ रही है तो आप लिखेंगे काल्पनिक मूल यानी इमेजनरी यानी नो रियल। समझ में आ रही है। काल्पनिक यानी इमेजनरी यानी नो रियल, नॉट रियल, ऐसे लिख सकते हैं। सही, काल्पनिक होते हैं जो कल्पना की गई हो, बस मतलब रियल नहीं होंगे, काल्पनिक होंगे। सही है। तो इस तरीके से मूलों की प्रकृति चेक करी जाती है। इसमें करना क्या है, दोबारा से समझ लीजिए। अब मैं यहाँ पे प्लस 0 और माइनस के थ्रू समझा रहा हूँ। अगर आपका आंसर प्लस में आ रहा है, जैसे मान लीजिए आपने b² माइनस 4ac को सॉल्व करा, b² माइनस 4ac को सॉल्व करा और सॉल्व करने के बाद में आपका आंसर प्लस का 7 आया। क्या है आंसर, प्लस का 7। तो आप लिखेंगे दो भिन्न तथा वास्तविक मूल होंगे। प्रकृति में लिखेंगे दो भिन्न तथा वास्तविक मूल होंगे, तो आप प्रकृति में ही लिख देंगे। समझ में आ रही है। यानी टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स आप यहाँ लिखेंगे नेचर में। आप समझ में आई बात सबको। अगर आपके पास प्लस में आंसर आ रहा हो, चाहे वो प्लस का 7 हो, प्लस का 8 हो, प्लस का 11 हो, और अगर मान लीजिए इसको सॉल्व करने के बाद में आपका आंसर 0 हो गया, कितना आ गया, 0 आया, तो आप 0 आने पर क्या लिखेंगे, दो बराबर मूल होंगे। क्या लिखेंगे, बराबर मूल होंगे। क्या होंगे, मूल बराबर होंगे यानी कि इक्वल रूट्स। क्या लिखेंगे, इक्वल रूट्स। अगर आपके पास 0 आंसर आ रहा है तो आप इक्वल रूट्स लिखेंगे प्रकृति में। समझ में आ रहा है। अगर मान लीजिए इसको सॉल्व करने के बाद में आपका आंसर माइनस का 6 आया, मान लेते हैं कि आंसर हमारा कितना आ रहा है, माइनस में कोई भी नंबर, माइनस का 6 माइनस 5 जो भी, तो माइनस का आ रहा है, तो ऐसी कंडीशन में लिखेंगे मूल काल्पनिक होंगे। क्या लिखेंगे, मूल काल्पनिक होंगे यानी कि इमेजिनरी रूट्स। समझ में आ रही है, कितना समझ में आया। तो ये टॉपिक है। यहाँ से अगर आपके पास आंसर प्लस में आ रहा है तो भाई ये वाला नेचर लिखा जाएगा, 0 आ रहा है तो ये लिखा जाएगा, और माइनस में आ रहा है तो ये, आप इसको याद कर लीजिएगा। अगर आपके पास प्लस में आंसर आएगा तो आप ये लिखेंगे प्रकृति में, 0 आएगा तो प्रकृति में ये लिखना है, और माइनस आएगा तो प्रकृति में ये लिखना है। समझ में आ रही बात। इंग्लिश में आपको बताई दी है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन ले लेते हैं, जो यहाँ जगह छोड़ी हुई मैंने, यहाँ पर एक क्वेश्चन ले लेते हैं। द्विघात समीकरण ले लो कोई सी भी, 4x प्लस 3 इक्वल 0, मैंने ये ले लिया, ठीक है। पहले द्विघात समीकरण 2x² माइनस 4x प्लस 3 इक्वल 0 के मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए, यानी कि फाइंड द नेचर ऑफ रूट्स, यानी नेचर बताना है। हमें क्या करना है, नेचर। हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है, ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ये 2x² माइनस 4x प्लस 3, जो एक गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्वेश्चन में दी हुई है। अब हमें क्या करना है, हमें नेचर ऑफ रूट्स बताना है। इसका क्या बताना है, नेचर कैसा होगा। तो वही सॉल्व करने का सिंपल तरीका, हमारे पास क्वेश्चन कौन सा दिया हुआ है, 2x² माइनस 4x प्लस 3 इक्वल 0। सबसे पहले क्या इसमें ABC ढूंढ ले रहे हैं, तो ए यहाँ पे क्या कंपैरिजन वगैरह वो पूरा तरीका आप अपने आप लिख लीजिए। पहले भी मैं समझा चुका हूँ, विविधता निकालते समय मैं डायरेक्ट कर दे रहा हूँ यहाँ से। सही है,
ज्यादा लिखाइएगा, मैं शॉर्ट में कर देना हूँ। तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ से 2, बी की वैल्यू -4 -4, सी की वैल्यू 3 बात सुन में आई। ए बी सी ऐसी बताया था, ए यहाँ पे 2, बी हो गई -4 और सी हो गई 3। अब हमें क्या चेक करना है, बी स्क्वायर -4ac, बी स्क्वायर -4ac चेक करते हैं। तो बी कितना हो गया, -4 का स्क्वायर -4, ए की यहाँ पे 2 और सी की यहाँ पे 3 वैल्यू सॉल्व करो, कितना हुआ 16 -4 दूनी 8 दिया 24। समझ में आई। आंसर कितना आएगा हमारा -8, 16 में से 24 हटा रहे हैं भैया, समझ में आ रही है। तो आंसर कैसा आया, माइनस का आया। आंसर क्या आया, माइनस का। अतः इसके मूल कैसे होंगे, काल्पनिक। तो इमेजिनरी। अतः मूल काल्पनिक होंगे। समझ में आई बात। मूल कैसे होंगे इसके, ये आपकी प्रकृति हो गई, प्रकृति में लिखेंगे मूल काल्पनिक होंगे, है ना। नेचर हो गया ये, सही है। नेचर में क्या लिखेंगे, नॉट इमेजिनरी रूट्स। समझ में आ, ओ सॉरी इमेजिनरी रूट्स, नॉट नहीं इमेजिनरी रूट्स। क्या लिखेंगे, इमेजिनरी। समझ में आ रही है, इमेजिनरी लिखेंगे। क्या लिखेंगे, इमेजिनरी रूट्स। तो इसका अगर इंग्लिश में लिखेंगे तो नेचर लिखेंगे इमेजिनरी रूट्स, और हिंदी में लिखेंगे तो मूल काल्पनिक होंगे। समझ में आ रही बात, नहीं आई, आ गई। समझ में आ गई होगी।